मुझे नहीं पता कि सिर्फ मेरे साथ ऐसा होता है या नहीं, लेकिन कभी कभी कोई एक क्रिएशन दिल के इतना करीब आ जाते हैं कि उससे नजर ही नहीं हटती। इस कैंडल के साथ भी बिल्कुल यही हुआ। जब मैंने इसे पहली बार डीमोल्ड किया, मैं कुछ सेकंड तक इसे बस देखती रह गई। फिर क्या था, मैंने तुरंत सबको कॉल किया, मम्मी को, दोस्तों को, सबको दिखाया कि देखो ये मैंने अपने हाथों से बनाया है। ये कैंडल इतनी प्यारी बनी है कि मन ही नहीं भर रहा। सच में इसे बार बार देखने का मन करता है। कभी कभी कुछ क्रिएशंस सिर्फ प्रोडक्ट नहीं होते, वो आपकी खुशी बन जाते हैं, और ये कैंडल मेरे लिए बिल्कुल वैसी ही है।